दोस्तों आजकल चारों तरफ वायरल फीवर फैले हुए हैं। ऐसे में सर्दी, जुकाम, बुखार और खांसी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। बुखार लगभग 3 से 4 दिन में ठीक हो जाता है, लेकिन खांसी लंबे टाइम तक बनी रहती है। इसे पोस्ट वायरल कफ कहा जाता है और इसमें ड्राई कफ होती है जो कि काफ़ी परेशान करती है। ऐसे में आप होम्योपैथिक कफ सिरप जस्टिन को 10 ml सुबह, दोपहर और रात में आधे कप गुनगुने पानी में डालकर लीजिए। इससे आपकी ये समस्या पूरी तरह से ठीक हो सकती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। थैंक यू वेरी मच।